चलो दोस्तों देखते हैं कि किस कंट्री का लेकर सबसे ज्यादा पीढ़ी को जलाते रही चैलेंज जीतेगा। अमेरिका, जर्मनी, ब्राजील, इजराइल, चाइना, इंडिया, Pakistan dit misipahi agar Afrop Allah se trade cocktail chungos of slave that the government में लाजमी अल्लाह दिखना। और लास्ट में पाकिस्तान की लेता में चीन जीता।